हम तो सोचे कि जिंदगी में हम कभी ठीक न होगा, भले ऐसे दवा खात रह चलत रह लेकिन ठीक न हो। जौने हिसाब से हमारी कैसे साल से परेशान रह रहे हो खांसी से? अरे डॉक्टर साहब परेशान तो हम 10-12 साल से ही जाए का ओकरा पहलो रही, लेकिन ओकरा पहलो इतना नाम है जितना कि बीच में पड़ रहा तो हम बीच में कुछ पढ़ा था, ये बीच में 2 साल से तो इतना बढ़ गया कि अब हम